जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं दोस्तों आप सभी काफी अच्छे होंगे। दोस्तों 12 अगस्त का फर्स्ट शिफ्ट का जो एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट का रिशेड्यूल किया गया था 27 अगस्त यानी कि आज के दिन उसका फर्स्ट शिफ्ट में जो टाइपिंग टेस्ट है वो कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों बात करने वाले हैं कि आज का टाइपिंग टेस्ट कैसा रहा। विद्यार्थियों से दोस्तों जब हमने बात की एग्जाम सेंटर पर जाके, चूंकि वहां पर वीडियो आज बनाने नहीं दी गई, क्योंकि जिसमें हम जाते थे वीडियो बनाने वहां पर आज एग्जाम नहीं था, दूसरी जगह एग्जाम था। तो हमने जब विद्यार्थियों से बात करी, कॉल पे बात करी, कुछ विद्यार्थियों हमें मिले भी तो उनसे भी हमने बात की। तो आज मैं उनके बारे में आपको बताना चाह रहा हूँ कि कैसा उनका टाइपिंग टेस्ट रहा है। 12 अगस्त को उनकी क्या कंडीशन थी और आज उनकी क्या कंडीशन है, दोनों के बारे में बताऊंगा। और दोस्तों कट ऑफ का इस पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और 12 अगस्त के बच्चों के साथ कितना गलत हुआ इसके बारे में भी दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों आज का जो पैसेज था वो पॉल्यूशन के ऊपर था। बहुत ही सिंपल पैसेज था, ऐसा कोई डिफिकल्ट पैसेज नहीं था, ना तो कोई ज्यादा स्ट्रोक वाला कोई वर्ड दिया गया था, नॉर्मल स्ट्रोक था। और बात बताएं मैं आपको कि फुल स्टॉप और कॉमा का भी बहुत ही कम प्रयोग किया गया था। नंबर का भी कहीं कोई प्रयोग नहीं किया गया था। ऑल ओवर देखा जाए तो बहुत ही सिंपल पैसेज था, जैसा 12 अगस्त को फर्स्ट शिफ्ट में दिया गया था एज इट इज वही पैसेज यहाँ पर देखने को मिला। अब बात करें कि कुछ बच्चों से जब हमने बात की कि आपका टाइपिंग टेस्ट कैसा रहा, तो वो वही बच्चे थे दोस्तों जिनकी 15 से 20 स्पीड आई थी उस टाइम पे। आज वही बच्चे कम से कम 35 स्पीड मारे आए हैं। और उनका मतलब हर एक बच्चा जिससे भी हमारी मुलाकात हुई है वो 1600 स्ट्रोक, 1700 स्ट्रोक, 1800 स्ट्रोक, जिसका सबसे कम स्ट्रोक है वो भी दोस्तों 1600 स्ट्रोक है। तो आज हमें कोई बच्चा ऐसा नहीं मिला जो दोस्तों 1500 स्ट्रोक से नीचे किया गया हो। तो हर एक बच्चे की बहुत अच्छी टाइपिंग गई है। हाँ, हो सकता है कि थोड़े बहुत बच्चों को कीबोर्ड में दिक्कत आई है, वो तो हर जगह आती है दोस्तों। अपन जिस पर प्रैक्टिस करते हैं यदि वो वहां नहीं मिलता तो थोड़ी बहुत अपन को दिक्कत आती है। लेकिन ऑल ओवर देखा जाए तो पैसेज बहुत ही सिंपल था। आज बच्चों की जो हाथ कपाने की समस्या थी वो भी नहीं थी, क्योंकि 12 अगस्त को उन्होंने पहले उनको एक बार एक मॉक देने का मौका मिल गया था। पूरी उन्होंने बैठक बना ली थी कि किस तरीके से सारी चीजें होंगी, तो उनका हाथ भी नहीं कप पाया। एक्यूरेसी के बारे में बात करें दोस्तों तो आज एक्यूरेसी सभी छात्रों की लगभग बहुत अच्छी एक्यूरेसी रही है। और आज हम आपको बताएं कि लगभग 90% बच्चा आज की टाइपिंग टेस्ट में क्लियर कर जाएगा। इसका नुकसान उन बच्चों को ज्यादा होगा जो कट ऑफ से मात्र 2-3 नंबर ज्यादा थे। और दोस्तों इस टाइपिंग टेस्ट के कारण अब हो सकता है कि कट ऑफ थोड़ा सा बढ़ जाए और उन बच्चों को बहुत समस्या आ जाए। तो ये दोस्तों एक आरआरबी का फॉल्ट रहा है। या तो पूरे एग्जाम का रिशेड्यूल करवाना चाहिए था, या फिर दोस्तों कुछ ऐसा पैसेज देना चाहिए था कि उनको भी थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल लगता। लेकिन ये नॉर्मल लेवल था, जैसा कि हम सोनी टाइपिंग पर टेस्ट देते हैं उससे भी बहुत ज्यादा सिंपल था। सोनी टाइपिंग पे जिसकी 15 से 20 स्पीड आ रही थी उसकी भी दोस्तों यहाँ पर आके 25 से 30 स्पीड आ गई है आराम से। तो थोड़ा सा मिसमैनेजमेंट की दोस्तों मैं आपको बताऊं तो आरआरबी ने थोड़ा सा विद्यार्थियों का फॉल्ट कर दिया है, क्योंकि जो कट ऑफ से 2-3 नंबर ज्यादा था उसको लेकर बहुत ज्यादा समस्या आ जाएगी और कट ऑफ थोड़ा सा बढ़ने का चांसेस है, क्योंकि 90% बच्चा आज के पेपर में पास होने वाला है। ठीक है गाइस, तो यही दोस्तों अपडेट देना था। और वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। यदि चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।